तो भाई आपने सबसे पहले ये 4 नट दिख रहे हैं आपने, ये चारों नटों को खोलना है एक एक करके। एक ये नट खोलना है आपने, ये 4 नट खोल लिए आपने। यार एक ये है, ये 4 पॉइंट दिख रहे होंगे आपको। एक ये नट है, एक और नट है इसके साइड में, ये नट है एक। ये चारों नट खोलने हैं आपने पहले। तो ये नट खोलने के बाद आपने इसको फ्लैप करना है। फ्लैप करेंगे तो ये हार्ड डिस्क आ गई। अच्छा, ये नॉर्मल हार्ड डिस्क है, ये नॉर्मल हार्ड डिस्क है। ये एसएसडी है, सैमसंग की एसएसडी, जिससे स्पीड तेज़ होती है। अब आपने क्या करना है, ये एचएसडी को उठाना है हल्का सा। एचएसडी को उठाने के बाद हल्का सा पुश करना है, इसको बाहर निकाल लेना है। एसएसडी लगानी है। अब आपने एचएसडी बाहर निकाल ली, अब एसएसडी लगानी है। अब ये दोनों कनेक्टर हैं, इन दो कनेक्टर को देखते हुए आपने इस कनेक्टर में बिठा लेना है जहाँ एचएसडी थी। ये देखें आप, ये 2 कनेक्टर आ गए इसके। बिल्कुल आराम से बिठा लेना है वरना ये टूटे ना कनेक्टर। अब आप क्या करेंगे, ये कनेक्टर देखेंगे पहले किस तरफ है, किस रोक पे लगे हुए। अब आपने देखा, इसको हल्का सा पुश करा, उसके कनेक्टर के अंदर बिठाला और हल्का सा पुश कर दिया। इसको पुश करने के बाद ये एसएसडी लग गई आपकी। ये एसएसडी लग गई आपकी, आपने बिठा लिया, हल्का सा प्रेस कर दिया, ये लग गई एसएसडी। तो अब आपने क्या करना है, वापसी इसका कवर बंद कर देना है। वापसी कवर बंद करके इसके चारों नट लगा देना है जैसे लगे हुए थे। तो ये था सिंपल तरीका एसएसडी लगाने का। तो फिर ये आराम से आपने लगाना है। तो ये तरीका था एसएसडी लगाने का। इंशाल्लाह फिर हम आगे आएंगे, आपको दिखाएंगे कि रैम कैसे लगाते हैं, और ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक्सटर्नल होती हैं, वो भी आपको लगाना सिखाएंगे हम। अभी हमने सीखा एसएसडी कैसे लगाते हैं। तो उम्मीद है कि ये आपने सीख लिया होगा, और आगे भी इंशाल्लाह बहुत सारी चीज़ें हम आपको इसी तरीके की सिखाते रहेंगे। मिलते हैं फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको सिखाएंगे विंडो 10 का तरीका। ये चारों नट वैसे ही आपने वापसी लगा देना है, और ज़रा एक भी नट नहीं छोड़ना। और जो है ना, फिर आपने हल्के हाथ से इसके नट सारे टाइट करने हैं। ज़्यादा टाइट नहीं, ज़्यादा अंदर दबा के टाइट नहीं करिएगा, हल्के हाथ से करिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें हमें। अल्लाह हाफिज़।